वेट, मैं 27 दिसंबर 2022 को कुछ ऐसा दिखता था और फिर मैंने न्यू ईयर रेजोल्यूशन लिया कि नहीं यार, मैं इतना अनहेल्दी और अनफिट तो नहीं रह सकता। तो अब आज 26 दिसंबर है और मैं कुछ ऐसा दिखता हूँ। तो इस पूरे प्रोसेस के अंदर मैंने ये सीखा कि सिर्फ और सिर्फ तुम्हें अपने प्रोसेस के ऊपर ट्रस्ट करना और थोड़ी सी मेहनत करनी है, सब हो जाता है।